رفض عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا صل على محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है तमाम देखने और सुनने वाले ठीक ठाक होंगे। एक मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्हम्दुलिल्लाह, हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाक सरज़मीन पर आज चौथे दिन का सफ़र मक्का मुकर्रमा की तरफ शुरू कर दिया हुआ है। रात को भी हमने टेंट में स्टे किया था और सारी रात हवाएं इतनी ठंडी चलती रही हैं कि दरमियान में तो काफ़ी सर्दी भी जो है वो महसूस हुई। जैसे कि आप लोगों को मालूम ही है कि सहरा के अंदर दिन में गर्मी जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है और रात के वक्त मौसम जो है वो ठंडा हो जाता है, लेकिन रात को तो काफ़ी ठंडा था। और अभी इस वक्त यहाँ पर जो है सऊदी अरेबिया में 7:20 हो रही है और पाकिस्तान में 9:20 हो रहे हैं। और इस वक्त भी मौसम की सूरत हाल ये है कि अभी हल्की सी धूप निकली हुई है और हवा जो है वो काफ़ी चल रही है, यानी कि अल्हम्दुलिल्लाह मौसम जो है वो बहुत बेहतर है। लेकिन मुझे लगता है कि अभी थोड़ी देर तक गर्मी की शिद्दत में जो इजाफा है वो काफ़ी हद तक हो जाना है, लेकिन कोई मसला नहीं जी। ये मैंने आप लोगों को बहुत बार कहा हुआ है कि चाहे सख्त गर्मी हो, सख्त सर्दी हो, बारिश हो या कुछ भी हो, अल्हम्दुलिल्लाह हमारा सफ़र जारी है और हमारा सफ़र जारी रहेगा। तो हमेशा की तरह आज भी कोशिश है मैक्सिमम से मैक्सिमम सफ़र करने की। رسول الله السلام عليك حبيبي يا نبي الله يا رسول الله قلب بالحق تألق وبغاره تألق يبكي يسأل خالقه فأتيه البحر وأشرق اقرأ اقرأ يا محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله एक घंटे में अल्हम्दुलिल्लाह 6 किलोमीटर सफ़र तय कर लिया है। उसके बाद ये साइड पे करके तकरीबन कोई 1-1.5 किलोमीटर साइड पे ये आगे जो है ये पेट्रोल पंप आ रहा है, यानी कि ये रोड से हम उतर चुके हुए हैं साइड पर और पेट्रोल पंप पर हम जा रहे हैं। एक तो ज़रा हमने वॉशरूम वगैरह भी जाना है और दूसरा ये है कि जाके मोबाइल वगैरह जो है वो भी हमने चार्ज करने हैं, क्योंकि हम परसों से चले हुए हैं। उसके बाद ये एक पेट्रोल पंप है जो कि आया है और ये भी साइड पे आया है और हमें बताया गया था कि ये पेट्रोल पंप साइड पर है और अक्सर बात लोगों को इसका पता नहीं चलता।
तो चूँकि हमारे मोबाइल्स की बैटरी जो हैं वो डेड होने वाली हैं, तो कुछ देर यहाँ पे मोबाइल चार्ज करेंगे, क्योंकि इसके बाद जो आगे पेट्रोल पंप आना है उसकी भी खबर ये है कि अभी वो भी कोई 140-150 किलोमीटर के बाद आना है। तो यहाँ पे थोड़ी देर रुकने के बाद फिर दोबारा आगे सफ़र शुरू करेंगे। मोबाइल चार्ज करने के बाद कुछ देर सफ़र शुरू कर दिया है और हवा इस वक्त भी चल रही है, लेकिन पीछे हवा बहुत ज़्यादा तेज़ थी और रेत ये जो है ये इतनी तेज़ उड़ रही थी और ऐसे आके चेहरे को लग रही थी जैसे कोई रोक के आपको खींच खींच के थप्पड़ लगा रहा हो। लेकिन क्या करें, सफ़र है और फिर सफ़र में बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो देखनी पड़ती हैं। बहरहाल जी सफ़र जारी है और इंशाल्लाह जारी रहेगा। عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا صل على محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك حبيبي يا نبي الله يا رسول الله. आज हमें रेत के उड़ने का शदीद सामना है और रेत जो है वो ऊपर भी आकर बड़ी यानी कि तेज़ भाग रही है। और उसके अलावा पाँव जो है यानी कि शूज़ वगैरह, ये देखें जी, पहले भी जो है एक दफ़ा इसमें से काफ़ी रेत जो है वो निकाली है। चलते चलते इसमें काफ़ी रेत चली जाती है और अभी फिर जो है वो काफ़ी रेत चलेगी, जो चलने में दुश्वारी हो रही थी। तो चूँकि आज सुबह से ही मैंने आपको बताया कि रात को ही हवा इतनी तेज़ चल रही थी और रात से ही हवाएं जो है वो बहुत तेज़ चल रही हैं और अब तो रेत जो है वो भी बहुत ज़्यादा उड़ रही है और हमें सामना है, लेकिन कोई नहीं, सफ़र जारी है। قلب بالحق تألق وبخالق لا تألق يبكي يسأل خالقه فأتيه البحر أشرق اقرأ اقرأ يا محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك حبيبي يا نبي الله. अल्हम्दुलिल्लाह सफ़र जारी है और आज सुबह से तेज़ हवा का सामना है और चूँकि तेज़ हवा चल रही है और हमारे दोनों तरफ आप लोगों को मालूम है कि रेत है, दाएं तरफ भी रेत है और बाएं तरफ भी रेत है। तो हवा के चलने से रेत जो है वो भी सुबह से उड़ रही है, चल रही है और वो रेत आपको पता है कि ऐसे आके बजती है, बहुत तेज़ बजती है। लेकिन उसके बावजूद भी सफ़र अल्हम्दुलिल्लाह हम लोगों ने जारी रखा हुआ है और इस वक्त सऊदी अरेबिया में 4:15 हो रहे हैं और पाकिस्तान में 6:15 हो रहे हैं। यानी कि अब भी हमारे पास तकरीबन अंधेरा होने तक तकरीबन 2.5-3 घंटे हैं। तो हमारी कोशिश है कि उसके अंदर अंदर मैक्सिमम से मैक्सिमम सफ़र जो है वो तय कर लें। السلام عليك يا رسول الله السلام عليك حبيبي يا نبي الله يا رسول الله.
अल्हम्दुलिल्लाह सफ़र मंजिल की तरफ रवां दवा है। और ये आगे जो है दाएं साइड में पेट्रोल पंप का जो है इन्होंने साइन बोर्ड बनाया हुआ है। आगे जो है वो दाएं साइड में पेट्रोल पंप आ रहा है और यहाँ से मुझे नज़र भी आ रहा है यानी कि वो पेट्रोल पंप है, लेकिन पेट्रोल पंप के अलावा मेरा ख्याल है कि वहाँ पे ये है सामने, मेरा ख्याल है कि पेट्रोल पंप के अलावा जो है कोई नहीं है, मतलब मस्जिद वगैरह या बेबी की मस्जिद वगैरह वो आगे जाके चेक करते हैं। पीछे उन्होंने पेट्रोल पंप का साइन बोर्ड तो वो बोर्ड तो लगाया हुआ है, लेकिन ये सामने देखें जी, और ये अगर दाएं बाएं भी देखेंगे तो ये सारा जो है ये उजड़ा हुआ है, यानी यहाँ पर कुछ भी नहीं है और ये वर्किंग में नहीं है यहाँ पर कुछ भी, और ना ही यहाँ पर कोई बंदा बशर नज़र आ रहा है। तो वो चूँकि हमें जो काफ़ी लोग मिले हैं उन्होंने भी हमें यानी कि इस पेट्रोल पंप के बारे में नहीं बताया था, अगर ये वर्किंग में होता तो डेफिनेटली वो भी बताते। तो यहाँ पर कोई भी मौजूद नहीं है जी, आगे बढ़ते हैं। جئتك سفا لرسول الله محبا بالروضة سكنت روحي وجبال الهادي محمد يا طيبة جئتك سفا لرسول الله محبا بالروضة سكنت رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهده يا قلب ورفقا صل على محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك حبيبي يا نبي الله يا رسول الله. قلب بالحق تألق وبغار فراق تألق يبكي يسأل خالقه فأتيه البحر أشرق اقرأ اقرأ يا محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك حبيبي يا نبي الله يا رسول الله. जी तो फाइनली हम लोगों ने टेंट जो है वो लगा लिया है, और टेंट अगर मैं आप लोगों को दिखाऊं तो आज भी जो है वो हम लोगों ने सहरा के अंदर लगाया है। ये सामने ही रोड है, लाइट नहीं है इसलिए नज़र नहीं आ रहा, बिल्कुल सामने रोड है और रोड के दूसरी तरफ भी सहरा है, और ये देखेंगे तो ये भी सहरा है, जहाँ जहाँ तक नज़र जाती है सहरा है। तो टेंट हम लोगों ने लगा लिया है, टेंट के साथ ही उधर हमारी गाड़ी भी खड़ी है जी। इंशाल्लाह सुबह आप लोगों से मुलाकात होगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।